सबसे सस्ता अफोर्डेबल 5G फोन हे रहा नहीं जाता। फटाफट से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ओहो, इसके अंदर देखते हैं क्या है। ओहो, सबसे पहले केबल की लेंथ चेक करते हैं। लंबा है यार केबल। कागज पत्र, ओह यंत्र, कलर काफी प्यारा है। ये ग्रीन कलर है, ये पर्पल कलर है। इस फोन के 5 मस्त फीचर्स फटाफट बताता हूँ। नंबर 1, इसमें 90 हर्ट्ज FHD प्लस डिस्प्ले है। गोरिल्ला ग्लास 5 है, मतलब खत्म गया। ये देखो फोन को गिराने पे भी कुछ नहीं हुआ। इसमें Exynos 3030 है। इसका एंड्रॉइड स्कोर देखो 4 लाख प्लस निकल के आता है। पहली बात, ये जो प्रोसेसर है 5 nm वाला प्रोसेसर है, मतलब पावर एफिशिएंट है और ये सेगमेंट फास्ट है। बैक में 50 मेगापिक्सल डुअल कैमरा है और ये देखो इसकी पिक्चर